आज हम जा रहे हैं हमारी बाइक की फ़र्स्ट सर्विसिंग करने। 750 किलोमीटर्स कंप्लीट हो चुके हैं एंड फर्स्ट सर्विसिंग का टाइम पीरियड रहता है 750 टू 1000 किलोमीटर इन बिटवीन समवेयर। तो हमारे चेन से भी थोड़ा लुब्रिकेशन जो है कम हो चुका है एंड पीछे के रेयर ब्रेक से जो है थोड़ा सा आवाज़ आ रहा है। सो लेट्स गो देयर एंड सी। दे आर नॉट अलाउइंग मी टू शूट इनसाइड देयर गैरेज, but still we'll try. If not, I'll keep you posted. So this is how I used to park my bike here. अभी नहीं है तो थोड़ा केयर कर रहा हूँ, कवर वगैरह ले लिया था मैंने इसका। तो आई डोंट नो आपको मेरी आवाज़ आ रही है कि नहीं, पता नहीं मुझे भाई, लेकिन मेरे को बाइक लेना है। लेकिन इसका जो Insta360 का ऑफिशियल बाइक है ना, वो पूरा 10,000 का आता है, 10,000 के करीब आता है। और इतना इन्वेस्टमेंट करने के लिए मेरे पास अभी ना पैसे है ना कोई स्पॉन्सरशिप आई है, तो मुझे कोई जुगाड़ करना पड़ेगा। अभी मेरे पास ग्रेनरे का माइक है, लेकिन वो इसको इस कैमरे को कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। लाइक का जो आवाज़ है वो फ्लक्चुएट हो रहा है, बहुत ऐसा बफर कर रहा है, बारिश हो जा रहा है। तो हम जो अभी पहुंच चुके हैं सुजुकी के शोरूम पर हमारी फर्स्ट सर्विसिंग के लिए, लेकिन हमें यहाँ पे अंदर शूट करने की परमिशन जो है नहीं मिलेगी। इसीलिए आई डोंट नो कि ये हमें शूट करने की परमिशन देंगे अंदर कि नहीं, बट लेकिन कि एक बार पूछ के देखते हैं, अगर मिला तो ठीक, नहीं तो फिर मैं आपको जो है इसके अपडेट्स बाकी शोरूम ये सर्विसिंग होने के बाद दूंगा। कोई याद कर रहा था मैं। और सब बढ़िया। बढ़िया बढ़िया, तुम बताओ। ब्लॉग देख रहे हो तुम्हारे में? हाँ ब्लॉग देखता हो आपके? हाँ हाँ, देखा था आपका। सही है ना? हाँ सही है। अंदर तो शूट करने देंगे नहीं भाई, हमें देखते हैं सर्विसिंग के बाद क्या सीन है तो बाइक का। ऑटोमेटिक सुजुकी शोरूम वाकर अभी सुजुकी वी-स्टॉर्म 250 एसएक्स जिसको अभी सर्विसिंग के लिए दिया है। रियर ब्रेक से थोड़ा साउंड आ रहा है बाइक में और बस बाकी कोई दिक्कत नहीं है। तो उन्होंने कहा है 6-7 घंटे लगेंगे बाइक, 6-7 घंटे नहीं सॉरी 6-7 बजेंगे। अभी 2:30-3 बजे है अभी, तो 3 से 4 घंटे लगेंगे। तो अभी रुकता हूँ, वेट करता हूँ यहाँ पे। घर जाके क्या ही करूँगा, मेरी बाइक यहाँ पे तो मन लगेगा नहीं। बीइंग अ राइडर यू कैन रिलेट मी। भाई हमारी सर्विसिंग कंप्लीट हो चुकी है, अभी बाइक रिसीव करने जा रहे हैं हम। पहुँच गए हैं विशाल भैया के साथ। भाई मैंने अभी सर्विसिंग करके लाई है बाइक की। अभी तो मैं चला के भी नहीं आया बाइक पानी से, फिर भी इतनी ख़राब है अंदर से, आप देख सकते हो बाइक की हालत देखो आप। अब ये बोल रही थी इन्होंने सर्विसिंग की है, मुझे समझ नहीं आ रहा है इन्होंने वॉश कहाँ पे किया है बाइक को। मुझे वीडियो नहीं बनाना था बट अभी देखो इन्होंने मेरे पास कोई ऑप्शन छोड़ा नहीं है। मैंने उनसे पहले परमिशन लिया था कि भाई मुझे एक्चुअली मैं व्लॉगर हूँ, तो मुझे यूट्यूब के लिए व्लॉग शूट करना है एंड मेरे बाइक का जो सर्विसिंग रहेगा या फिर जो भी आप रिपेयर करोगे इसको, जितने भी मतलब सर्विसिंग तो छोड़ो, बाइक लेने के बाद 2-3 दिनों के बाद ही रियर ब्रेक से जो है साउंड आना चालू हो गया था मेरे बाइक से। सुजुकी की बाइक मैंने इसीलिए ली है क्योंकि इसका एक भी निगेटिव पॉइंट नहीं है, एक भी माइनस पॉइंट नहीं है, इसलिए मैं सुजुकी की बाइक के लिए गया था मैं। एंड मैंने बिना कुछ सोचे 2.5 लाख रुपये इसमें इन्वेस्ट कर दिए, 2,40,000 रुपये इन्वेस्ट कर दिए ब्लाइंडली ट्रस्ट करके, क्योंकि वन ऑफ द बेस्ट इंजन एवर हैड बिफोर। एंड रियर ब्रेक से जो है इसका इंजन का तो कोई दिक्कत मुझे अभी तक आया नहीं है। तो मैंने 2 से 3 बार उनसे जो है क्लीनिंग करवा ली। उन्होंने किया काम, वहाँ के जो वर्कर्स है बहुत मेहनती है, बहुत अच्छे लोग हैं वो, मतलब सपोर्ट करते हैं। फिर मैंने सर्विसिंग के लिए डाली बाइक एंड सर्विसिंग करने के बाद मैं उन्होंने मुझे कहा कि 5 से 6 घंटे लगेंगे। आई मीन मैं गया था 2-2:30 बजे, तो उन्होंने कहा था 6-7 बजे तक मिलेगी या फिर हो सकता है कल भी मिले। मैंने बोला मुझे कल राइड पे जाना है, तो आप देखो 6-7 बजे तक कर दो। तो उन्होंने बोला ठीक है हम कर देंगे, क्योंकि फर्स्ट सर्विस में देखो ज़्यादा कुछ काम होता नहीं है बाइक में। तो ऑब्वियसली उनके पास बाइक्स ज़्यादा थी, इसलिए उन्होंने कहा कि ठीक है आप 6-7 बजे तक करो, मुझे कोई दिक्कत नहीं, मैं यहीं पे बाहर कहीं तक रुकता हूँ। मैं 6-7 बजे का टाइम समझ के गया था एंड मुझे 5:30 बजे कॉल आया था उनका कि बाइक आपकी हो गई है। तो मुझे आया थोड़ा सा डाउट कि इतने जल्दी बाइक कैसे होगी, अगर 83 मेरा नंबर था बाइक का, इतनी सारी बाइक्स पेंडिंग थी, मेरी बाइक कैसी के रिपेयर होगी। तो मे भी चलो ठीक है, हम ये कंसिडर कर सकते हैं कि उनको
लगाऊंगा कि भाई इसे कल जाना है, तो अर्जेंट बेसिस पे उन्होंने बाकी बाइक्स को बाहर रख के साइड में रख के मेरी बाइक करा दी हो, ऐसा भी हो सकता है। तो मैं पॉजिटिव थिंकिंग के साथ गया, बाइक लिया। 7 बजे शोरूम बंद होने वाला था, मैं 7 बजे पहुंचा, 5:30 बजे उन्होंने मुझे कॉल किया था, मैं 7 बजे पहुंचा वहाँ पे, क्योंकि शोरूम बंद हो रहा था एंड भैया को भी थोड़ा काम था, मुझे भी काम था, इसलिए मैंने बाइक ऊपर से देखा, बाइक ऊपर से चमक रही थी। मुझे लगा एकदम प्रॉपर तरीके से जो है वॉशिंग कर दी है, सब कुछ अच्छे से किया है। तो मैंने बाइक वहाँ पे कुछ चेक नहीं किया, क्योंकि ट्रस्ट था, एक फर्स्ट सर्विसिंग रहती है, सुजुकी एक ब्रांड है, ऐसा कोई भी चूतिया ब्रांड नहीं है, तो एक ट्रस्ट था। मैंने उनके सामने चेक नहीं किया बाइक, मैंने बाइक उठाया, रूम पे आया, रूम पे आके बाइक खड़ी किया और मैं जस्ट ऐसे चेकआउट कर रहा था मेरे बाइक को, एंड मैं नीचे बैठा, देखा तो पूरी बाइक नीचे से गंदी वैसी की वैसी थी। पूरा जो मड लगा हुआ था मड गार्ड पे, इंजन पे, सब तरफ से। तो मैं कंफ्यूज हुआ, मैंने सोचा कि इनको पूछूं या नहीं पूछूं पहले। तो मैंने वहाँ के एक पर्सन को कांटेक्ट किया एंड उनसे पूछा कि भाई बाइक सर्विसिंग में जो है, फर्स्ट सर्विसिंग में बाइक वॉशिंग नहीं होती है क्या? तो उन्होंने कहा मुझे कि आपकी जो बाइक है हमने वॉश नहीं की अच्छे से, तो आप नेक्स्ट टाइम आए, नेक्स्ट टाइम आने के बाद मैं आपको जो है वॉश करके दूंगा। जब भी आप नंबर प्लेट लेके आएंगे हमारी मैंने BH पासिंग के लिए अप्लाई किया, तो उसको ऑब्वियसली टाइम लगेगा आने के लिए। तो उन्होंने कहा चेसिस नंबर से जो है मेरी बाइक सर्विसिंग कर दी उन्होंने एंड दिक्कत नहीं थी मुझे। बट अगर मेरे पीछे आप काम कर रहे हो तो वो आपका काम है, आपने जेन्युइनली करना चाहिए, ऐसा मेरा सोचना है। हर किसी को अपना काम जेन्युइनली करना चाहिए, आपको उसके पैसे मिलते हैं, आपको उस वजह से लोग आपके ऊपर ट्रस्ट करते हैं, ठीक है। मैंने ट्रस्ट किया और मैं वहाँ पे मेरी बाइक छोड़ के चला आ गया। तो उन्होंने मुझे बताया भी नहीं कि आपकी बाइक वॉश नहीं की है, आप कल आओ, आज नहीं हो पाई। और मैंने उनसे कहा भी था 6-7 बजे तक चलेगा, लेकिन उन्होंने खुद से मुझे 5:30 बजे बोला कि बाइक हो गई है आपकी क्लीन। तो ये गलती पूरी तरीके से उनकी है। एक तो 1.5 घंटे पहले उन्होंने कॉल करके बोला, तो वॉश करने के लिए मैक्सिमम 5 से 10 मिनट लगते हैं, ठीक है। और अगर चलो नहीं भी किया, मुझे बाइक चाहिए थी, मैं नहीं भी किया उन्होंने वॉशिंग, तो उनका काम था मुझे बताना कि भाई हमने आपकी बाइक जो है वॉश नहीं किया है, बस ये चेंज किया, ऐसा ऐसा किया, वैसा ऐसा किया। देखो, मेरा अभी भी आपसे कोई मतभेद नहीं है। सुजुकी से मेरी रिक्वेस्ट है कि देखिए, आप अपने वर्कर्स को एक लिमिट दीजिए कि इतने दिन में इतनी ही बाइक करो, ताकि उनके ऊपर भी प्रेशर ना आए एंड वो ऐसे काम में कामचोरी ना करें। कि देखो, हम भी समझते हैं उसमें मेहनत बहुत लगती है, तो आप अपना एक रूल सेट करो उस हिसाब से कि एक दिन में 50 ही बाइक रिपेयर करेंगे, सर्विस करेंगे, एक दिन में 100 ही करेंगे, उससे ज़्यादा हम ना लेंगे, ना वेटिंग पे रखेंगे, ना कुछ ना उनके ऊपर लोड आएगा, ना हम कस्टमर को भी अच्छी सर्विस मिलेगी, ठीक है। तो ये मेरा एक सजेशन रहेगा। इतना कुछ खास एक्सपीरियंस मेरा अभी तक नहीं रहा है, ऑब्वियसली जेन्युइनली बता रहा हूँ मैं आपको। एंड लेट्स सी फ्यूचर में अगर ये मुझे ऐसे ही अगर ट्रीट करते रहे, तो फिर मुझे परमिशन लेके वहाँ पे जाके वीडियो शूट करना पड़ेगा, जो मैं आज रूम में बैठ के शूट कर रहा हूँ, ठीक है। जाता हूँ वहाँ पे, नेक्स्ट वीडियो बनाऊँगा जब सर्विसिंग बाइक नंबर प्लेट बिठाने के लिए जाऊँगा, तब उनसे बिल भी लेना है मुझे एंड उनको बताऊँगा भी ये सब चीज़ें। लेट्स सी व्हाट दे सेड। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।